इतनी प्यारी चिड़ियाओं की चें-चें सुनने के बाद हमें वहाँ से भागना पड़ा, क्योंकि आँधी और तूफ़ान आने वाले थे, तो हमारा बोट ड्राइवर और हम लोग का गाइड बोला यहाँ सेफ नहीं है इस टाइम रुकना। तो जब हम वापस जा रहे थे तो ऑलमोस्ट रात हो चुकी थी, तो हमने अपने बोट ड्राइवर को बोला यार 2 मिनट रुक जाना, हम लोग को रिकॉर्ड करने दे। तो बोलता है अरे नहीं यार ऐसे में नहीं रुक सकते हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो फिर हम लोग थोड़ा सेकंड के लिए रुके और फटाक से रिकॉर्ड करके जैसे हम वहाँ से जा रहे थे, तो हमें एक कपल मिला और उसके उसके साथ उनका बच्चा था। वो लोग जो हैं वो तूफ़ान में फँस चुके थे। उनकी बोट खराब हो गई थी, उसमें पेट्रोल नहीं था, तो उसके बाद वो हम लोग से रिक्वेस्ट किए और फिर हमारी बोट में अपनी बोट को बाँध के हम लोग पहले उनको उनके गाँव तक छोड़ के आए, उसके बाद हम लोग अपने ट्री हाउस में आए। हम लोग के गाइड ने बताया कि वहाँ पे मैरिज मैंडेटरी नहीं है। तो उसमें क्या है कि लोग बचपन से ही साथ में रहना शुरू कर देते हैं और फिर बस साथ ही रहते हैं। और जब उनको लगता है कि उनको जो है पैदा करना चाहिए तो वो लोग तब कर लेते हैं। बट उसके लिए उनको शादी करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे जो शादी है वो एक लग्ज़री है, वो खाली जो वहाँ के जो रिच क्लास है वो लोग शादी करते हैं। So why crocodile eyes are not visible here? Crocodile? Yeah, Not here. not here. Just in lake. Alligator. Just in lake. इतनी डरावनी रात तो भूलने वाली है नहीं अब। लेकिन अच्छी बात इसमें क्या है कि हमने किसी की हेल्प की, उनको उनके घर तक पहुँचा दिया और खुद भी सही सलामत हम लोग ट्री हाउस तक आ गए। अरे भाई! कहीं मैंने डरा तो नहीं दिया आप लोगों को? इतना भी डरने की ज़रूरत नहीं है।